हेलो गाइस, मैं आ गया फिर नया वीडियो के साथ। आपको आज दिखाने वाला हूँ वेट का हाइड्रोलिक कैसे फिट होता है। देख सकते हो यहाँ पे हाइड्रोलिक रखा हुआ है 150 केजी का हाइड्रोलिक 150 केजी का। तो ये फिट करके मैं आपको दिखाने वाला हूँ। पहले जो दराज है तो दराज को मैं निकाल दूंगा। चलो फाइनली निकाल दिया, फिर निकाल के रख दूंगा साइड में। तो एक बात बता देता हूँ, इसमें जब बेड बनाया था ना तब हाइड्रोलिक लगाने का बात नहीं हुआ था। देख सकते हो जो गॉज लगा हुआ 1 इंची का गॉज है, इसलिए मैं थोड़ा प्लाई का टुकड़ा उसमें लगा दूंगा। कम से कम 5 इंची का स्पेस चाहिए, 5 बाई 30 इंच का स्पेस चाहिए। चलो प्लाई काट हो गया, इसमें मैं 2-4 डील करके उस पर फिट कर दूंगा। आप चाहिए तो 2-4 कील लगा के उसको ठोक सकते हो उसमें। थोड़ा फेविकॉल लगा दूंगा इसमें। और इसमें जो आप इसको फिट करोगे ना, ये जो गॉज दिख रहा हो ना, गॉज का नीचे ही इसको फिट करना पड़ेगा, नहीं तो नहीं लग पाएगा वो हाइड्रोलिक। लेवल चाहिए, मेरे को 4 इंच का स्पेस लेवल चाहिए इसमें। देख सकते हो बेड का जो लास्ट किनारा है वहाँ से 1 इंची छोड़ के हाइड्रोलिक को फिट करना पड़ेगा, नहीं तो दिक्कत हो जाएगा। चलो मैं मार्क कर लिया 1 इंची निशान लगा के। उसके बाद हाइड्रोलिक का जो चैनल है वो वहाँ पे फिट करूँगा मैं, उसको थोड़ा मार्क कर लूँगा। देख सकते हो उसको पकड़ के थोड़ा डाउन रखना पड़ेगा, आधा 1 सूत, नहीं तो चालीस ठीक से बैठेगा नहीं। तो मैं मार्क कर लिया, उसमें थोड़ा ढील करके उसमें स्क्रू से फाइनली फिट कर दूँगा। चलो आप देख सकते हो फाइनली फिट हो गया हाइड्रोलिक। तो दूसरी तरफ भी मैं फिट कर दूंगा। फिट करने के बाद आपको क्या करना है, जो हाइड्रोलिक का जो चाली का जो पॉइंट है ना वो स्क्रू का, उसको थोड़ा टेप से देखना पड़ेगा आपको कितना इंच आ रहा है। उसका हिसाब से आपको चाली का नीचे मार्क करना पड़ेगा। मार्क करके उसमें थोड़ा डील करके फिर फिट करना पड़ेगा। आप देख सकते हो दोनों तरफ मैं नाप ले लिया। इसके बाद जो चाली है ना, देखो मार्क कर दिया मैंने, देख सकते हो उसका हिसाब से मार्क कर दिया। जहाँ आ रहा है वहाँ पे नीचे भी कर दूंगा, दोनों साइड मार्क करके थोड़ा डील करना है। उसके बाद जो हाइड्रोलिक है ना उसको वहाँ पे फिट करना पड़ेगा। देखो फाइनली मैं फिट कर रहा हूँ हाइड्रोलिक फिट करने के बाद क्या करना पड़ेगा आपको, तो चाली जो है ना, चाली का इसको ऊपर उठाना पड़ेगा। इस साइड में भी हाइड्रोलिक लगाना पड़ेगा। इसको हाइड्रोलिक लगा के इसको नाट टाइट करना पड़ेगा। चलो नाट टाइट करके फिर आपको दिखाता हूँ क्या होने वाला। आप देख सकते हो फाइनली नाट टाइट कर दिया। आप देख सकते हो दोस्तों, मैं इसको ऊपर बिठा दिया। तो बिठा के क्या करना पड़ेगा आपको, पैच टाइट करना पड़ेगा। ये जो पॉइंट दिख रहा हो ना नीचे जो चैनल का, जो इधर पैच रखा हुआ है पौने इंच का पैच, आप उसमें टाइट कर सकते हो। अगर चाहिए तो नाट से भी टाइट कर सकते, नाट बोल्ट से भी टाइट कर सकते हो आप, ठीक है ना। चलो मैं फाइनली टाइट करके फिनिश करके आपको दिखाता हूँ। देख सकते हो दोस्तों फाइनली हाइड्रोलिक फिट हो गया मेरा। तो अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब अवश्य कर दो, क्योंकि मैं जब वीडियो अपलोड करूँगा ना आपको नोटिफिकेशन चला जाएगा। चलो आज के लिए इतना वीडियो, अब देखते रहिए। मैं फिर आऊँगा दूसरे वीडियो के साथ। गुड बाय।